तेज बुखार, खांसी और सांस लेने में तकलीफ है तो इसे हल्के में मत लीजिए। ये निमोनिया का संकेत हो सकता है। निमोनिया फेफड़ों का गंभीर इन्फेक्शन है। अगर इसका इलाज समय पे नहीं किया जाए तो खतरा बढ़ सकता है। हेलो एवरीवन, मैं संजीव साहनी, हेल्थ एक्सपर्ट एंड वेलनेस काउंसलर। आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा निमोनिया के 3 संकेत। नंबर 1, तेज बुखार और ठंडा लगना। नंबर 2, खांसी और सांस लेने में तकलीफ। नंबर 3, सीने में दर्द और कमजोरी। एक व्यक्ति खांसी को इग्नोर किया, लापरवाही से उसकी हालत खराब हो गई। सही समय पे इलाज से उसकी जान बची। अगर आप भी निमोनिया को दूर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। याद रखिए, सही समय पर इलाज सबसे बड़ी ताकत है। इसलिए सेहत को हल्के में मत लीजिए।